क्या इंतहाई खूबसूरत किस्म का मौसम बना हुआ है यहाँ पे भाई। ईद को 4 चांद लग गए, इतनी प्यारी हवा चल रही है, ठंडी ठंडी, मज़ा आ रहा है। चलते हैं जी अभी ऊपर, नाश्ता करते हैं। और श्याम साहब जा रहे हैं गाड़ी लगाने ऊपर पार्किंग में। श्याम गाड़ी पार्किंग में लगा के आएगा, ये पार्किंग है 3rd फ्लोर पे। अभी मैं आ गया हूँ घर वापस और अभी करते हैं नाश्ता। भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई है, उसके बाद फिर सोना भी है क्योंकि पूरी रात नहीं सोया मैं। घर पहुँचने पे एक बात पता चली कि हम लोग जो भी चने लेके आए हैं मुर्शिद रेस्टोरेंट से, वो हम खाम खा लेकर आ गए क्योंकि घर में भी चने ही बन रहे हैं, तो मतलब डबल चने हो गए। अभी देखना है कि कौन से चने ज़्यादा मज़े के हैं। ये है जिस वक्त सुबह सुबह का नज़ारा। सुबह तो इंतहाई खूबसूरत लगती है। कितनी खिड़की खोल सकूँ दिखाऊँ। वाह, हवा तो बहुत ही प्यारी आ रही है भाई। एनीवे वाह, सूरज तो खैर बादलों में छुपा हुआ है